तो ब्रोस वेलकम बैक टू माई फर्स्ट व्लॉग। तो आज का पहला व्लॉग शुरू करते हैं और अभी हम सुबह हो रही है तो देखते हैं कहाँ जाएंगे कहाँ नहीं। तो स्टार्ट, ठीक है, सो लेट्स गो। तो गाइस अपनी हम स्कूटी से जाएंगे और देखो मैंने अपना स्टिकर लगा रखा है, कैसा लग रहा है कमेंट में ज़रूर बताना। अच्छा लग रहा है ना? तो गाइस आप अलीगढ़ वालों के लिए स्पेशली बता रहा हूँ, अगर आपको ये करवाना है तो पुराने बस अड्डा, ठीक है, याद रखना पुराना बस अड्डे पे साइड में पीछे उसके बहुत सारी शॉप्स हैं। बट हाँ, अगर आप बार्गिंग करनी आती है तो ही जाना यार, वरना कोई फ़ायदा है नहीं, ठीक है। फालतू में लूट लेंगे आपको, बिकॉज बिना बार्गिंग के ये काम नहीं चलता आजकल की दुनिया में। तो अभी हम चलते हैं बाहर, है ना। सो लेट्स गो। गाइस मैंने सेंटर पॉइंट पहुंच चुका हूँ और ये पीछे जो भीड़ लगी हुई है ना, यही है दुकान जहाँ से हम कचौड़ी खरीदते हैं। और गाइस देखो, आई थिंक वॉइस इशू होगा, कहीं और जाके बात करते हैं। अभी हम सेंटर पॉइंट पे है और गाइस ये सेंटर पॉइंट ना जैसे न्यूयॉर्क में सिटी स्क्वायर गार्डन है, ऐसे अलीगढ़ का सिटी स्क्वायर गार्डन है। यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा, सारी ब्रांड्स व्रेंड्स। तो थोड़ा सिनेमेटिक शॉट दिखाता हूँ, आगे की बात करते हैं, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा उसकी प्रॉब्लम हो रही है आवाज़ की। तो गाइस मैं अभी एग्जैक्ट सेंटर पॉइंट पे बैठा हूँ। तो देखो थोड़ा भीड़ भड़का वाला इलाका है अलीगढ़ का, ठीक है। और यहाँ ना हम अभी आए सुबह सुबह इधर ही कचौड़ी खाने। और आपको बता दूँ, यहाँ पे अगर आप अलीगढ़ में रहते हो तो यहाँ सेंटर पॉइंट पे आना भूल की कचौड़ी खाने, किसी पूछ लेना बता देगा। और शिब्बो की किस दिन वहाँ जाऊँगा तो वहाँ का भी ब्लॉग बनाऊँगा। बट यहाँ का भी बढ़िया है यार, आओ कभी खाओ। अलीगढ़ में रहते हो तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है यार, क्योंकि अलीगढ़ में सुबह सुबह सबसे ज़्यादा यहाँ पे कचौड़ी मिलती है। और शिब्बो की तो आप यूट्यूब पर सर्च भी कर सकते हो बहुत सारी जगह, तो करके देखना एक बार। और न्यू ईयर पे यहाँ पे बहुत भीड़ रहती है, लाइक सिटी स्क्वायर गार्डन बोला ना मैं, न्यूयॉर्क का सेम। चलो अब यहाँ पे जाम लग रहा है और आवाज़ की बहुत प्रॉब्लम हो रही है, तो हम घर चलते हैं अभी। शॉट जो लिया था वो सुबह का था, अब क्या दोपहर हो रही है और हम फोटो शूट कर रहे हैं ऐसी जगह पे। तो गाइज ये फोटो शूट वीडियो में अलग बनाऊंगा, सो दिखाऊंगा, इसके सिनेमैटिक शॉट ही दिखाता हूँ। सो इफ़ यू लाइक माई वीडियो फॉर व्हाट्स एवर रीज़न प्लीज़ हिट द लाइक बटन। और यार मेरी फर्स्ट व्लॉग था तो साथ देना। बाय बाय। I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I enough?